नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube के चैनल साईं जी मोबाइल रिपेयर में। तो दोस्तों आज हमारे पास एक iPhone XS Max आया हुआ है जिसका कस्टमर को डाटा भी चाहिए और फोन को पूरा फुल स्वैप करना है। देखिए आप देख सकते हैं पूरे का पूरा फोन बैंड हो चुका है, यहाँ से टूट चुका है फोन प्रॉपर। देखिए मदरबोर्ड इसका। तो आज हम इसको पूरे फोन को आपको स्वैप करके दिखाएंगे कि क्या क्या चीज इसमें जरूरी होती है, क्या चीज आपको उतारनी है, कैसे उतारनी है, CNC बोर्ड या iCloud बोर्ड में कैसे इसको शिफ्ट करना है, कैसे कस्टमर का डाटा सेव करना है और कस्टमर का डाटा सेव करने के लिए कौन कौन सा IC शिफ्ट करना पड़ता है, कौन सा IC रीड राइट करना पड़ता है। तो एक एक चीज हम आपको विस्तार सहित बताएंगे। और दोस्तों कोशिश कीजिए कि आप इस वीडियो को पूरा वॉच करें, ताकि अगर आप वीडियो को बीच में स्किप कर देते हैं तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी कि कहाँ पे कौन सा काम हमने कैसे किया है। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे भी हमारी गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो दोस्तों सबसे पहले मदरबोर्ड को आप स्टैंड में अच्छी तरह से लगा लें ताकि आपका मदरबोर्ड कहीं से हिले ना। तो अभी ग्लू कटिंग हमने आपको पहले भी बहुत बार बताया हुआ है। तो देखिए ग्लू कटिंग करने का यही तरीका बेस्ट होता है। तो इसके लिए हीट जो है हम 300 डिग्री यूज़ करते हैं और एयर 45 यूज़ करते हैं। तो आप अपने रूम टेम्परेचर के हिसाब से हीट और एयर यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों ग्लू कटिंग करते वक्त आप थोड़ा ध्यान रखिए कि जो आपकी SMD की नोज़ल है वो बिल्कुल जहाँ पे आपने काम करना है वहीं पे होनी चाहिए, और जो ब्लेड है वो बिल्कुल आपने सॉफ्ट यूज़ करना है, उसको बिल्कुल भी हार्ड हाथ से नहीं चलाना है ताकि आपका जो CPU के नीचे से कोई पैड या कुछ है कुछ कटिंग ना हो पाए। तो इसी के साथ आपकी प्रैक्टिस भी हो जाती है और आपका CPU भी रिमूव हो जाता है। तो देखिए दोस्तों चारों तरफ से हमारी जो ग्लू कट हो चुकी है लगभग। तो ग्लू कटिंग आप जब भी करें बड़े ही ध्यान से करें कि आपके CPU को कहीं से कट ना लग जाए या ओवर हीटिंग की वजह से आपका जो CPU है वो ख़राब ना हो जाए। तो जो फ्लक्स पेस्ट है देखिए चारों कोनों पे आप हल्की हल्की फ्लक्स पेस्ट लगा दें ताकि जब आप CPU के ऊपर हीट करें तो आपको पता लग जाए कि कहाँ से CPU आपका उठेगा। तो देखिए हल्की सी जगह ये बनी होती है CPU को उठाने के लिए, तो कोशिश कीजिए वहीं से CPU उठाने की ताकि आपका CPU जो है आसानी से उतर जाए। तो दोस्तों ये बिल्कुल जो सेफ मेथड वही हम बताते हैं आपको। तो देखिए बड़ी नोज़ल के साथ इस वक्त में 380 डिग्री या 400 डिग्री हीट आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी आप अपने रूम टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली हीट और एयर का यूज़ करें। तो देखिए बड़े ही आराम से CPU हमारा जो है उठ जाता है। कोई भी एडिटिंग या कुछ भी हम नहीं करते हैं। मैं एक एक पैड भी आपको CPU का दिखाऊंगा। बहुत सारे लोग हमको पूछते हैं या बात करते हैं कि CPU उठाते वक्त हमारे काफ़ी पैड चले जाते हैं। तो दोस्तों आपकी टाइमिंग की वजह से वो पैड जाते हैं। जब आप जल्दबाजी कर देते हो CPU को उठाने में तो आपके पैड श्योर है कि जाएंगे ही जाएंगे। जब आपका CPU टोटली नीचे से मेल्ट हो गया है तब आप उठाओगे तो CPU के पैड कभी भी नहीं जाएंगे। तो आप देख सकते हो हमारा जो CPU बिल्कुल सेफ उतर चुका है, कोई भी पैड इसका नहीं गया है। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ A12 CPU जो कि हमारे iPhone XS और XS Max, iPhone XR वगैरह में यूज़ किया जाता है। तो देखिए एक भी पैड, मैं एक एक पैड आपको दिखा रहा हूँ इसका, कोई भी पैड जो है हमारा गया नहीं है। बिल्कुल सेफ CPU हमारा उतर चुका है। तो करेंगे इसकी हम क्लीनिंग। देखिए थोड़ी सी पेस्ट आप CPU के ऊपर लगा दें। PPD पेस्ट है जो IC रीबॉल करने वाली होती है और हल्की सी फ्लक्स पेस्ट इसमें मिला के हम यूज़ करते हैं। और इस वक्त आयरन लगभग 300 डिग्री 310 डिग्री हम यूज़ कर रहे हैं।
तो जब भी आप CPU के या किसी भी IC के ऊपर काम कर रहे हैं तो दोस्तों जितना जल्दी आप उसके ऊपर आयरन चलाएंगे उतना ही अच्छा रहेगा। आपका जो CPU है या कोई भी IC है, IC आपका ओवरहीट नहीं होना चाहिए। अगर आप उसके ऊपर कंटिन्यू आयरन चला रहे हैं तो वो IC ख़राब हो सकता है। दोस्तों इसके ऊपर बड़े ही आराम से आपने आयरन यूज़ करना है। तो अभी हम जो आयरन यूज़ कर रहे हैं, हमको बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आप आयरन कौन सा यूज़ करते हो। तो मेरे पास OSS टीम का जो आयरन आता है वही आयरन मैं अभी तक यूज़ कर रहा हूँ। मेरे पास कोई बहुत महंगा आयरन या टूल्स नहीं है। तो दोस्तों मैं उन्हीं से सारा काम करता हूँ और ज़रूरी नहीं होता कि आपके पास अच्छे टूल्स हों तभी आप काम कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, लगभग हमारा जो CPU है वो काफ़ी हद तक साफ़ हो चुका है। तो मैं एक एक चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आप तक नई नई वीडियो ला सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल का आइकॉन दबाना ना भूलें। तो देखिए दोस्तों, एक एक चीज़ मैंने आपको समझा दी है। अगर फिर भी आप कोई भी सवाल आपका हो, मेरे से आप पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को कमेंट कर सकते हैं। तो देखिए CPU लगभग हमारा साफ़ हो गया है क्योंकि वो काफ़ी लंबा स्टेप हो जाता है साफ़ क्लीनिंग करने वाला। तो अगर उसको भी हम प्रॉपर तरीके से दिखाएंगे तो वीडियो लगभग 1 घंटे का हो जाता है। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि CPU के नीचे हम विक का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता है दोस्तों, आपकी टाइमिंग के ऊपर डिपेंड रहता है। हीट और एयर जो होती है वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपका हाथ कैसा चलता है, आप कैसे काम करते हो। अगर आपका हाथ बहुत फास्ट है तो आप हीट और एयर को ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो देखिए विक भी हमने यहाँ पे चला के आपको दिखा दी है CPU को बिल्कुल क्लीन करने के लिए। देखिए दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों ने मेरे को व्हाट्सएप किया था कि CPU के ऊपर विक चला सकते हैं कि नहीं। मैंने स्पेशली उनके लिए ही ये वीडियो क्लिप इतना बनवाया कि आप देख सको कि विक का इस्तेमाल हम 100% कर सकते हैं। और बहुत दोस्तों ने भी ये सवाल किया था कि इसके पिलर अगर ख़राब हो जाए तो उसका कोई सलूशन है। तो दोस्तों, अगर आपका पिलर एक भी टूट जाता है तो आपको सारे पिलर उतारने ही पड़ेंगे। कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो में आपको वो भी दिखाया जाए। तो लगभग हमारा देखिए CPU जो है मोस्टली क्लीन हमारा हो चुका है। तो एक एक चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। इसकी रिवॉल्विंग कैसे की जाती है, कैसे आपकी रिवॉल्विंग है, जो बहुत सारे लोगों से रिवॉल्विंग प्रॉपरली नहीं होती है। तो मैं बताऊंगा आपको कि रिवॉल्विंग भी कैसे होती है। तो देखिए अभी तक हमारा फिक चलाने के बाद भी कोई भी पैड जो है हमारा नहीं गया हुआ है। कोई भी दोस्त मेरा देख सकता है कि इसका पैड, हर एक पैड वैसे का वैसा ही है और हमारा CPU जो है 100% सेफ़ है। आपका जो आयरन चलाने का तरीका ठीक होना चाहिए। नोक CPU के अंदर नहीं घुसानी होती है, बहुत हल्के हल्के हाथों से ये काम होता है क्योंकि CPU काफ़ी सॉफ्ट होता है। इसके लिए आपको बहुत ही हल्के हाथों से CPU के ऊपर काम किया जाता है। क्योंकि देखिए CPU ऐसी चीज़ है, अगर ये ख़राब हो जाती है तो आपका फ़ोन ख़त्म हो चुका है। इसके अंदर कस्टमर का डाटा है एज इट इज़ अभी तक। तो कस्टमर फ़ोन भी डाटे की वजह से ही ठीक करवा रहा है क्योंकि कस्टमर को डाटा बहुत ज़रूरी चाहिए और ये फ़ोन काफ़ी दूर से हमारे पास आया हुआ है। तो फ़ोन को प्रॉपरली हम करने के बाद आपको दिखाएंगे। फ़ोन जिस मूड में बंद होता है उसी मूड में हमारा फ़ोन ऑन होता है। जैसे कि पासवर्ड मूड पे हमारा फ़ोन अगर बंद हुआ होगा तो पासवर्ड पे ही हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगा। तो एक एक IC मैं आपको बताऊंगा कौन सी IC इंपॉर्टेंट होती है, लगानी पड़ती है। तो देखिए CPU मोस्ट हमारा क्लीन हो चुका है दोस्तों, बहुत ही अच्छा हमारा CPU जो है क्लीन हुआ है। तो अभी मैं आपको इसकी रिवॉल्विंग बताऊंगा। जिन दोस्तों की रिवॉल्विंग सस्ती है तो वो ज़रूर देखें कि रिवॉल्विंग कैसे किया जाता है। और दोस्तों पूरी वीडियो को वॉच कीजिए, तभी आपको पता चलेगा कि वीडियो के अंदर हमने क्या क्या बताया है।
अगर आप वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो आपका हो सकता है कोई ना कोई पार्ट मिस हो जाए, जिसकी वजह से आपको प्रॉपर पता ना चल पाए। तो देखिए पीपीडी जो है हम लगाते हैं, आप एक बार पीपीडी को एक साइड पे और एक बार दूसरी साइड पे अगर लगाओगे तो वो पीपीडी प्रॉपर सीपीयू को लग जाती है। इसमें ऐसा नहीं होता है कि आपको दबा दबा के पीपीडी जो है नहीं भरनी होती है, बस सॉफ्ट हाथ से आपको पीपीडी लगा दे तो वो पीपीडी जो है सीपीयू की बॉल तक पहुंच जाएगी। तो मैं अभी आपको सीपीयू की रीबॉलिंग प्रॉपर बता रहा हूं। तो ट्वीज़र से आप उसकी साइड्स को ग्रिप कर लें और इसको काफ़ी ज़ोर से नहीं दबाना होता है, इसको बस जो स्टेंसिल होती है उसको बस टिका के रखना होता है। देखिए एक एक बॉल जो है हमारी प्रॉपर बन रही है। इस वक्त हमारी हीट लगभग 300-310 डिग्री है। तो अभी सीपीयू में आपको दिखाऊंगा, ठंडा होने का वेट कर लें। तो देखिए हमारा जो सीपीयू है मोस्टली रेडी हो चुका है दोस्तों। तो देखिए सीपीयू आपको मैं दिखा रहा हूँ कि कैसा बना है। एक एक बॉल हमारी अपनी जगह पे बन चुकी है और एक सार बॉल आपकी बनेगी। दोस्तों जैसा हमने आपको बताया है, अगर आप वैसे ही काम करेंगे तो आपका काम हमेशा परफेक्ट होगा। देखिए एक एक बॉल हमारी बिल्कुल ओके बन चुकी है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया जो हमारा सीपीयू तैयार हो चुका है, इसकी फंक्शनिंग बहुत अच्छी आ चुकी है। तो अभी हम हार्ड ड्राइव जिसको बोलते हैं, नैंड भी बोलते हैं, इसको रिमूव कर लेंगे। तो सीपीयू हमारा उतर चुका है। नैंड आप उतारने के लिए इसका ओवरहीट भी थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि नैंड काफ़ी मोटी रहती है और ये जल्दी ख़राब नहीं होती है दोस्तों। सबसे पहले इस पन्नी को आप उतार लें और ग्लू कटिंग, जैसा कि हमने आपको बताया हुआ है, सेम ही मेथड रहता है ग्लू कटिंग करने का। तो वही ब्लेड, वही तरीका है इसका और उतनी ही हीट 300, 310, 290 रूम टेम्परेचर के हिसाब से आप रख सकते हैं। तो नैंड को उतारने के वक्त आप मीडियम नोज़ल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपकी नैंड सेफ उतर जाएगी। तो देखिए दोस्तों नैंड हमारी बड़े ही आराम से उतर चुकी है और 100% ओके नैंड उतरी है। तो ये हमारा बोर्ड है जिसके ऊपर हम सभी आईसी अभी लगाएंगे। तो मदरबोर्ड को दोबारा से हम पीसीबी स्टैंड में प्रॉपरली फिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों पहले हमने सीपीयू रिमूव किया था और फिर हमने नैंड रिमूव की थी। तो अभी जब हम इसको लगाएंगे तो आपने पहले इसकी नैंड लगानी है और उसके बाद सीपीयू आपका लगेगा, क्योंकि अगर आप पहले सीपीयू लगा लोगे तो नैंड लगाने के वक्त आपका सीपीयू लूज़ हो सकता है, जिसकी वजह से आपको दोबारा सीपीयू करना पड़ेगा या कोल्ड शॉर्ट भी हो सकता है। तो इसीलिए सबसे पहले आप नैंड लगाएं। आप एक एक चीज़, एक एक स्टेप आप ध्यान से देखिए कि हम हीट किधर से लगाते हैं, एयर कितनी है, हर चीज़ हमने आपको विस्तार सहित बताई हुई है। तो दोस्तों देखिए नैंड हमारी मोस्टली लग गई है। कोई भी आईसी लगाने के बाद उसको शेक ज़रूर करें, तो हिला के चेक करें। तो अभी मैं सीपीयू लगा के आपको बताऊंगा, सीपीयू लगाने का तरीका मैं आपको बताऊंगा किस तरह से सीपीयू लगता है। सीपीयू में कम से कम फ्लक्स पेस्ट का यूज़ करें आप। अगर आपने सीपीयू पे फ्लक्स पेस्ट लगाई हुई है तो मदरबोर्ड में कम से कम फ्लक्स पेस्ट यूज़ करें। तो देखिए फ्लक्स पेस्ट हमने लगा ली है। सीपीयू लगाने के बाद वही हमारी हीट, वही एयर चलेगी। यहाँ पे मैं 50 एयर और 340 डिग्री हीट यूज़ कर रहा हूँ। तो एसएमडी मेरे पास वही है, क्विक 857 DW, जिससे मैं हर एक काम करता हूँ। मेरे पास कोई स्पायरल एसएमडी नहीं है, मैं यही एसएमडी यूज़ करता हूँ और मेरा स्टाफ यही एसएमडी यूज़ करता है। तो देखिए मीडियम नोज़ल के साथ मैं सीपीयू आपको लगा के दिखा रहा हूँ। सीपीयू हमारा मोस्ट लग चुका है। तो देखिए सीपीयू लगने के बाद आप सीपीयू को भी हिला के ज़रूर चेक करें। सीपीयू अगर आपका हिलने के बाद अपनी जगह पे दोबारा उसी जगह पे वापस आ रहा है तो आपका
कोई CPU है या कोई भी IC है वो प्रॉपरली लग चुका है और वो 100% वर्किंग करेगा ही करेगा अगर वो डैमेज नहीं हुआ है आपसे। तो दोस्तों हमारा अपर प्रॉपर स्वैप हो चुका है। मैं आपको अपर और लोअर दोनों एक साथ ही ऑन करके दिखाऊंगा, क्योंकि अगर अपर अकेला ऑन करके दिखाऊंगा और लोअर बाद में दिखाऊंगा तो हमारा वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए, ये हमारा वाईफाई IC है और ये हमारा बेसबैंड CPU है, VB CPU भी जिसको बोलते हैं। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपसे ये VB CPU ख़राब हो जाता है तो दोस्तों आपका फ़ोन ख़त्म हो जाता है, क्योंकि इसकी वजह से ही फ़ोन के अंदर IMI बनता है और आपका नेटवर्क आता है। तो वाईफाई IC और वाईफाई IC और VB CPU ये बड़े ही अच्छी तरह से आपने उतारने हैं। और जो BBAP रोम उसका होता है आप उसको रीड और राइट कर सकते हैं, लेकिन हमने इसमें रीड और राइट नहीं किया है, हम जस्ट उतार के ही लगा देते हैं। तो इसके साथ एक NFC IC भी होता है। अगर आपका फ़ोन पासवर्ड प्रोटेक्टेड है तो वो आपको NFC IC चेंज करना पड़ेगा। अगर आपको डाटा ज़रूरी चाहिए फ़ोन के अंदर तब भी आपको NFC IC चेंज करना ही पड़ेगा। तो अगर देखिए आपको डाटा ज़रूरी है तो आपको ये सारे पार्ट एज इट इज़ चेंज करके लगाने ही पड़ेंगे। हमने वीडियो की शुरुआत में आपको बताया था कि कौन सा IC ज़रूरी होता है, कौन सा नहीं ज़रूरी होता है। तो देखिए VB CPU हमारा बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है, ये फ़ोन के अंदर लगना ही लगना है। और जिस फ़ोन का ये IC होता है उसी को सपोर्ट करता है और किसी को नहीं लगता है। वाईफाई IC आप चेंज कर सकते हैं, AP रोम BB रोम आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन उसको रीड और राइट करना ही पड़ेगा आपको। तो देखिए दोस्तों, एक एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको डाटा ज़रूरी नहीं है तो फिर आप NFC IC को नहीं भी चेंज करेंगे तब भी चले जाएगा, AP रोम को नहीं भी चेंज करेंगे तब भी चल जाएगा, लेकिन आपको VB रोम चेंज करना ही रीड और राइट करना ही पड़ेगा। तो देखिए इसको बड़े ही आप प्यार से उतारें जैसे कि हम उतार रहे हैं, ताकि आपका ये IC जो है डैमेज ना हो पाए, क्योंकि ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट IC रहता है। इसीलिए कुछ पार्ट बहुत ज़रूरी है फ़ोन के अंदर, तो अगर वो डैमेज हो जाते हैं तो आपकी मेहनत बर्बाद हो जाती है दोस्तों, और कस्टमर का फ़ोन ख़त्म हो जाता है। तो ये हमारा वाईफाई IC है। पहले हमने VB CPU को उतार लिया है ताकि वाईफाई IC के नीचे ब्लेड हम लगा सकें, जिससे ये प्रॉपर उतर जाए। तो देखिए दोस्तों, हमारा वाईफाई IC जो है वो भी बड़े ही आराम से उतारना होता है आपने। तो मोस्ट इसको हीट लग चुकी है तो ये भी उतर जाएगा। तो एक एक चीज़ हमने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दी है। तो अभी तक जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हम आप तक नई नई वीडियो लेके आते रहें। आपकी सपोर्ट से ही हम यहाँ तक पहुँचे हैं, तो आप हमें ज़रूर सपोर्ट करें। तो देखिए दोस्तों, वाईफाई IC जो है हमारा मोस्ट उतर चुका है। तो देखिए, अगर आपका कोई भी सवाल हो, आप कुछ भी पूछना चाहते हो तो आप हमको YouTube पे कमेंट कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करते हैं कि हम सभी अपने दोस्तों का, भाइयों का उसमें जवाब दे पाएँ। तो वैसे देखिए, इस पर भी आपने आयरन जो है बहुत ही फास्ट चलाना होता है कि आपकी जो BB CPU है ये आपका ख़राब ना हो पाए। ओवरहीट की वजह से आपका कोई भी IC ख़राब हो सकता है। तो आपको हर चीज़ पे पूरा ध्यान और पूरा फोकस रखना है। स्वैपिंग कोई मुश्किल काम नहीं है दोस्तों, अगर आप इसको थोड़ा ध्यान लगा के करें तो ये बहुत आसान काम है। एक फ़ोन को स्वैप करने में अगर फुल बोर्ड आप स्वैप कर रहे हो, अपर और लोअर ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 से 2 घंटे लगते हैं दोस्तों। अगर आप अपर लेयर ही स्वैप कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों उसके लिए 1 घंटा भी काफ़ी है। तो देखिए, अगर आप जैसे हमने बताया है आप वैसे ही काम करेंगे तो 101% आपका काम होगा ही होगा, और पहली बार में ही काम आपका ओके हो जाएगा। तो पहले हमने BB CPU को
क्लीन कर लिया था। अभी हम वाईफाई आईसी जो हमारा है उसको क्लीन कर लेंगे। इसकी जितनी एक्स्ट्रा ग्लू है उस ग्लू को आप बड़े ही अच्छी तरह से रिमूव कर लें और जितनी फास्ट हो सके इसके ऊपर आयरन चलाएं। कोई भी आईसी है, अगर आप उसके ऊपर धीरे धीरे आयरन चला रहे हो, ओवरहीट चला रहे हो, तो आईसी अंदर से कोल्ड शॉर्ट हो जाता है और आईसी ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए आईसी के ऊपर जब भी आप काम करो तो उसको बहुत तेज़ी से आपको काम करना होता है, तो आपका आईसी कोई भी ख़राब नहीं होगा उससे। तो देखिए हमारा मोस्टली वाईफाई आईसी हमारा जो है वो क्लीन हो चुका है दोस्तों। तो मैं वाईफाई आईसी और बीबी सीपीयू भी आपको रिबॉल करके दिखाऊंगा। तो देखिए आप स्टेप बाय स्टेप इसको भी कैसे रिबॉल किया जाता है। ये भी अगर किसी भी दोस्त की रिबॉलिंग फंसती है तो वो डायरेक्ट हमको मैसेज छोड़ सकता है, हम उसको छोटी वीडियो क्लिप भी बना के भेज सकते हैं कि कैसे आप इसको रिबॉल करें। कोई भी आईसी कैसे रिबॉल किया जाता है, उसकी क्या ट्रिक है, हम आप उसको बता सकते हैं। तो देखिए वाईफाई आईसी उसी टेम्परेचर और उसी हीट से बनेगा। आईसी रिबॉल करने के लिए एक ही हीट और एक ही हीट और एयर का इस्तेमाल किया जाता है। पीपीडी आपको लगानी है, दबा दबा के भरनी नहीं होती। अगर आप पीपीडी दबा के भरते हो किसी भी आईसी के अंदर तो आपका आईसी प्रॉपर नहीं बन पाएगा, तो आपकी बॉल को छोटी को बड़ी हो जाएगी, या हो सकता है कि आपका आईसी बने ही ना। तो स्टेंसिल के ऊपर ट्वीज़र को आपने हल्का सा दबा के रखना होता है, कोई जोर ज़बरदस्ती इसके साथ नहीं करनी होती है। तो देखिए पहली बार में ही हर एक आईसी आपका प्रॉपर बनेगा जैसे हमने बताया है, अगर आप वैसे ही काम करेंगे तो देखिए वाईफाई आईसी भी हमारा प्रॉपर रिबॉल हो चुका है। मैं आपको आईसी निकाल कर दिखाऊंगा कि ये कैसे रिबॉल हुआ है। देखो एक एक बॉल जो है वो हमारी एक सार बनी है, प्रॉपर ओके आईसी बन चुका है। इसके ऊपर आप हल्की हल्की फ्लक्स पेस्ट यूज़ करें और इसको थोड़ा सा हीट करेंगे तो बॉल्स अपनी जगह पे चले जाएंगी और बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छा आईसी बन चुका है हमारा। तो अभी मैं आपको बीबी सीपीयू बना के इसका दिखाऊंगा कि बीबी सीपीयू सेम मेथड रहेगा। कोई भी आईसी आप बना रहे हो, चाहे वो बीबी सीपीयू हो या फ़ोन का सीपीयू हो या बिग बैंड आईसी हो या पावर आईसी हो, कोई भी आईसी हो सेम मेथड से ही तैयार होता है। देखिए हम किसी कपड़े से भी आईसी बनाने के वक्त सफाई नहीं करते हैं, हम ऐसे ही उसको साफ़ कर देते हैं तो प्रॉपर हमारा आईसी बनता है। देखिए पहली ही बार में हर एक आईसी बन जाएगा आपसे भी, अगर जैसे हमने आपको बताया है आप उसी तरह से काम करेंगे तब। तो देखिए दोस्तों हमारा आईसी बन चुका है, कैसी फिनिशिंग आई है कैसी नहीं आई है ये भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा और एक एक आईसी स्टेप बाय स्टेप हम बोर्ड के अंदर लगा के आपको दिखाएंगे और फ़ोन को ऑन करके भी दिखाएंगे। तो देखिए इसके ऊपर भी हल्की सी फ्लक्स पेस्ट लगाने के बाद आप हीट देंगे तो हर एक बॉल अपनी जगह पे प्रॉपरली चले जाएगी और अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। जब आप आईसी लगाएंगे तो आईसी पहली ही बार में आपसे एकदम लग जाएगा, अच्छा बैठ जाएगा। तो हमारा आईसी प्रॉपर बन चुके हैं। ये हमारी NFC आईसी है जो कि हमने आपको उतारते हुए नहीं दिखाई थी। तो देखिए लगाते हुए हमने आपको दिखा दिया है, ये हमारी NFC आईसी होती है। NFC आईसी में आपका पासवर्ड वगैरह ऐसी चीज़ें स्टोरेज रहती हैं तो इसको लगाना ज़रूरी रहता है अगर आपको डाटा चाहिए तब। तो देखिए आईसी लगाने का तरीका भी हमने आपको बता दिया है, कैसे आईसी को लगाते हैं, कैसे आईसी को उतारते हैं। अगर आप इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को फॉलो करोगे तो दोस्तों हो ही नहीं सकता है कि आपसे कोई भी काम ना हो या आपका आईसी ख़राब हो जाए या आपका बोर्ड ख़राब हो जाए, ऐसा नहीं होता है। तो देखिए बीबी सीपीयू जो है वो भी हम आपको लगा के दिखा रहे हैं। एक एक चीज़ हमने आपको स्टेप बाय स्टेप पूरे तरीके से विस्तार सहित बताई है।
तो BB CPU भी हमारा लग रहा है। सेम ही हीट और टेम्परेचर हीट और एयर आप यूज़ कर सकते हैं इसको लगाने के लिए। 340, 350, 330 लगभग यही हीट चलती है। बाकी जो आपके एरिया का रूम टेम्परेचर के हिसाब से जितना आपका टेम्परेचर उधर है उसके हिसाब से आप रख सकते हैं। तो देखिए BB CPU हमारा लग गया है। अब मैंने आपको हिला के भी दिखा दिया है। तो इसी तरह से आपने भी कोई भी IC लगाने के बाद उसको हल्का सा हिला के देखना है कि वो हिलने के बाद अपनी जगह पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। IC लगाने के वक्त आपने किधर से हीट लगानी है किधर से नहीं लगानी है इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो ये अब हम अपना वाईफाई IC इसके ऊपर लगा रहे हैं। तो मोस्ट हमारी लोअर भी रेडी हो चुकी है दोस्तों। तो मैं आपको अभी लगने के बाद प्रॉपर मैं आपको पूरा ये वर्क और ऑन करके दिखाऊंगा कि हमारा स्वैपिंग जो है एक ही बार में हो जाती है। हम मोस्ट चेक भी नहीं करते हैं, हम ऐसे ही फ़ोन को फिट करके ही एक बार चेक करते हैं। तो देखिए वाईफाई IC भी हमारा लग चुका है। ये भी हमने हिला के श्योरिटी कर ली है कि IC हमारा प्रॉपर बैठ गया है कि नहीं बैठ गया है। ये देखिए एक एक चीज़ की हम पहले ही श्योरिटी कर लेते हैं, तो उसके बाद हम इसको चला के चेक नहीं करते हैं। तो देखिए एक्सेस मैक्स का ये बोर्ड है जिस पे हम काम कर रहे थे। तो देखिए दोस्तों फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है। कुछ पार्ट हम प्रॉपरली रिकॉर्ड नहीं करते हैं, अगर हम उनको भी करेंगे तो दोस्तों बहुत ही बड़ी वीडियो हो जाती है हमारी। तो देखिए ये लगभग हमारा फ़ोन मोस्टली ओके हो चुका है। वो टच में थोड़ी सी दिक्कत है, तो कस्टमर का डाटा आप देख सकते हैं। पासवर्ड प्रोटेक्टेड फ़ोन है जिसकी हमें पासवर्ड कस्टमर ने नहीं दिया है। तो बोर्ड भी मैं आपको निकाल के दिखाऊंगा कि ये वही बोर्ड है जिसको हमने स्वैप किया है। तो देखिए दोस्तों अगर जैसा हमने बताया है आपको, अगर आप एक एक काम वैसा ही करेंगे तो दोस्तों ये नहीं हो सकता है कि आपसे काम ना हो पाए। आपसे 100% काम होगा ही होगा। फिर भी अगर आप कुछ भी पूछना चाहें तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। तो देखिए ये वही बोर्ड है जिसको हमने स्वैप किया था, अपर और लोअर दोनों। तो जो 100% वर्किंग हो चुकी है इसे फिक्स करेंगे, लोअर और अपर को आपस में जोड़ेंगे और फिटिंग करेंगे दोस्तों। तो देखिए एक एक चीज़ मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दी है। और ये हमारे पुराने मदरबोर्ड भी जिससे हमने इसको स्वैप किया है वो भी मैं दिखा रहा हूँ। ये बिल्कुल डैमेज बोर्ड था जिसको हमने स्वैप किया है, ये देखिए। और काफ़ी दूर से हमारा ये फ़ोन आया हुआ था। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों बाकी वीडियो की तरह भी आपको ये हमारी वीडियो पसंद आएगी। तो मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ। तो धन्यवाद है आपका वीडियो वॉच करने के लिए।